बेनाड्रिल सिरप का मुख्य रूप से सूखी खांसी, गले में खराश और एलर्जी के लक्षण जैसे छींक, बहती नाक, आँख से पानी आने से राहत पाने के लिए एक प्रभावी दवा है। यह बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है, जिससे सर्दी, जुकाम और सांस की नली में जकड़न से तुरंत आराम मिलता है। खांसी में राहत: ये सूखी खांसी और गले की एलर्जी वाली खांसी को कम करने में मददगार है। बलगम को पतला करके निकालता है, सर्दी जुकाम में आराम देता है, गले में खराश और बलगम खांसी सर्दी में बहुत अच्छा काम है। और किसी भी दवा का सेवन से पहले डॉक्टर से ज़रूर परामर्श लें।